मैंने ये नोवेल और मांगा में पढ़ा था, असलियत में तो ये और भी बेहतरीन लग रहा है। लेवल 1 स्किल, अप्रेज योर आइटम बॉक्स। इसका मतलब मुझे चीजें लेकर घूमने की जरूरत नहीं है और मेरी खास स्किल सच में ऑनलाइन शॉपिंग ही है। आ जाओ, ऑनलाइन शॉपिंग। ये क्या यार, ये काम क्यों नहीं कर रहा? वेबसाइट तो बिल्कुल वैसी ही है। पहले पानी मंगवाता हूँ, घर से दूर रहकर बाहर का पानी पीने से पेट खराब ना हो इसलिए। अब कुछ खाने के लिए मंगवाता हूँ। पैसे